ये सामने कंबाइन मशीन चल रही है जिससे धान काटे जा रहे हैं और यहाँ ये धान भरे जा रहे हैं ट्रॉली में। किसानों के लिए एक बढ़िया मशीन है, कंबाइन द्वारा ये धान काटे जा रहे हैं। और ये सड़क रजौड़ा की तरफ गई है, इधर घूमकर ये सड़क बिलक बिसाट की तरफ गई है। किसानों के लिए बहुत अच्छी सुविधा है, कंबाइन मशीन से धान यहाँ काटे जा रहे हैं।